ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਟੀਚਿੰਗ ਰਿਲੇਟਡ 20 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 22,000 ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵਿਦ ਇਨ 1 ਮੰਥ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਐਂਟੀਟੀ, ਸੀਟੈਟ, ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ, ਹਰ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਬੈਚਿਜ਼ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਗੱਲ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੀਟੈਟ। ਦੇਖੋ ਸੀਟੈਟ ਦੀ ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਸੀਟੈਟ ਦਾ ਨਵਾਂ ਬੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਰੋੜਾ ਕਲਾਸਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਈਨਰ ਚਾਰਜਿਸ, ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਬੈਚ ਮਿਲੇਗਾ 2700 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਪਰ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਓਗੇ ਅਰੋੜਾ 446, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬੈਚ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 2200 ਦਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਫਟਾਫਟ ਇਹਨੂੰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾ ਲਓ, ਫਟਾਫਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੈਚ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰ ਲਓ। ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ, ਦੇਖੋ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ 5 ਸਬਜੈਕਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ 3 ਚੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲੀ ਫਿਜਿਕਸ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਾੜ ਸਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਰਾੜ ਸਰ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਫਿਜਿਕਸ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਬਰਥਡੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਫਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਰੋੜਾ ਸਰ ਦਾ ਬਰਥਡੇ ਸੀਗਾ ਆ ਵੀਕ, ਆਫਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬੈਚ ਬਾਏ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਡਬਲ ਮਿਲੇਗੀ। ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਬੈਚ ਲਓਗੇ ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਹੁਣ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਬੈਚ ਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਕੀ ਰਹੇਗੀ, 1 ਈਅਰ ਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਰਹੇਗੀ। ਕਿੰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਸਿਰਫ 6500। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬੈਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ? 6000। ਡੈਮੋ ਲੈਕਚਰਸ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਟੀਚਰਸ ਲੈਕਚਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਦੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਲਾਸਟ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲਾਸਟ 2 ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੈਕੈਂਸੀ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੁਸਕਾਨ ਮੈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਯੂਟਿਊਬ ਕਲਾਸਿਸ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸੁਬਹਾ 9 ਵਜੇ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਬੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਮੁਸਕਾਨ ਮੈਮ ਵਿਦ ਟ੍ਰਿਕਸ ਵਿਦ ਡਿਟੇਲ। ਮਤਲਬ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਵੇਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਟ੍ਰਿਕਸ ਸਿਖਾਉਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸਕਾਨ ਮੈਮ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਮੈਥ ਦਾ ਬੈਚ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਟਾਫਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਰੋੜਾ ਕਲਾਸਿਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੈਚ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਜਿਹਦੀਆਂ ਵੈਕੈਂਸੀਜ਼ ਵੀ ਲਗਭਗ 3 ਵਾਰ ਲਗਭਗ ਬਹੁਤ ਬਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਸਟਾਂ ਆਈਆਂ, ਅਤੇ ਇਸ ਵਾਰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤਾਂ ਪੂਜਾ ਮੈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਹੁਣ 6 ਮਹੀਨੇ ਨਹੀਂ, ਵੈਲਿਡਿਟੀ 1 ਸਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ 6500। ਇਹਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਹੜਾ? ਅਰੋੜਾ 446। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਆਹ ਡਬਲ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਆਫਰ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਵੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਸੋਮਵਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਆਫਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ 6 ਮੰਥ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ ਮਿਲੇਗੀ। ਤਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਦੀ, ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ, ਅੰਕੁਸ਼ ਸਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਪਰਸਨ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਕੁਸ਼ ਸਰ। ਲਾਸਟ ਬੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਗਭਗ 55+ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਆਈਆਂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪ ਦਾ ਪਰਸਨ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੇ ਟੌਪ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਅੰਕੁਸ਼ ਸਰ ਦਾ। ਅਤੇ ਅੰਕੁਸ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ, ਪੋਲਿਟੀ, ਹਿਸਟਰੀ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਬਜੈਕਟ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲੀ ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਕਿੰਨਾ ਪਏਗਾ? ਪ੍ਰਾਈਸ ਪਏਗਾ 4500 ਰੁਪਈਆ। ਪਰ ਜੇ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਓਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬੈਚ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ? ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ 4000। ਤਾਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬਾਏ ਕਰ ਲਓ ਯਾਰ। ਡੈਮੋ ਲੈਕਚਰ ਆਲਰੇਡੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਆ, ਰਿਕਾਰਡਡ ਬੈਚ ਆਲਰੇਡੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਡਿਟੇਲ ਲੈਕਚਰਸ, ਲਾਈਵ ਲੈਕਚਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਵਿਦਇਨ 2 ਮੰਥ ਜਾਂ 1 ਮੰਥ ਦੇ 1 ਈਅਰ ਸੋਰੀ 1 ਵੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਲੈਕਚਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਤਾਂ ਪੋਲਿਟੀ ਦੀ ਕਲਾਸਿਸ ਲੈਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜ਼ੋਲੋਜੀ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਪਾਰਟ ਆ ਗਿਆ ਜ਼ੋਲੋਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜ਼ੋਲੋਜੀ ਦਾ ਬੈਚ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ਼ਿਕਾ ਮੈਮ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਨੀਟ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਡਿਟੇਲ, ਤੁਹਾਨੂੰ EVS ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, ਸਾਇੰਸ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ਼ਿਕਾ ਮੈਮ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੋਲੋਜੀ ਬੈਚ। ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? 6000 ਅਤੇ 6000 ਬਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲੇਗਾ? ਡਬਲ ਵੈਲਿਡਿਟੀ, ਮਤਲਬ 1 ਈਅਰ ਦੀ ਵੈਲਿਡਿਟੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਤਲਬ ਪੁਨੀਤ ਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੰਮ ਨੂੰ ਪੈ ਗਏ ਸਿੱਧੇ ਸਿੱਧੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੁਆਰਾ ਕਰਵਾਏ ਹੋਏ, ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਪੁਨੀਤ ਸਰ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਸੇਮ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈ ਰਿਹਾ 6000 ਦਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਉਣਾ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਰੋੜਾ 446, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬੈਚ ਬਾਏ ਕਰ ਲਓ। ਇਹਦੇ ਰਿਕਾਰਡਡ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਮਤਲਬ ਡੈਮੋ ਲੈਕਚਰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਮੈਥ ਮਾਸਟਰ ਕੈਡਰ ਜਿਹਦੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕੀ ਹੈ 10500, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਓਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਪਏਗਾ? 1000 ਰੁਪੀਜ਼ ਦਾ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਫਰਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਓ ਅਤੇ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਬੈਚ ਲੈ ਲਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਬੈਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਬੈਚ ਲਗਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਸੈਸ਼ਨ ਲਗਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਡੈਮੋ ਲੈਕਚਰ ਯੂਟਿਊਬ ਤੋਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ 4500 ਰੁਪਈਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੋਟਨੀ ਲੈਕਚਰ ਲਗਾਉਣੇ ਉਹ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ, PSTET 1 ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸਿਰਫ ਰਿਕਾਰਡਡ ਬੈਚ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡਡ ਬੈਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ETT ਕੈਡਰ ਦਾ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ 3000 ਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਏਗਾ 2500। ਇਸੇ ਬੈਚ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਕਰਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਬੈਚ ਲਗਭਗ 1 ਮੰਥ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ 'ਤੇ ਲਗਭਗ 1 ਮੰਥ
एक साल की वैलिडिटी। उस तरह एन टी डी 83 तरह ने पोस्टा आने की उम्मीद है, तो जल्दी जल्दी एन टी डी बैच शुरू कर दिता है। यूजीसी का पेपर है तो पेपर वन का सिर्फ तो सिर्फ रिकॉर्डड, देखो ये लाइव नहीं होएगा, ओनली रिकॉर्डड होएगा, तो वैलिडिटी होएगी वन ईयर। तो फटाफट फटाफट ये बैचिज में परचेज करने के लिए कॉल करो साढ़े वी आई पी नंबर 7710104040, बड़ा सिंपल जहा नंबर है, या एक नंबर को नंबर होर भी है 8822010101, कूपन कोड लगाना है अरोड़ा 446। थैंक यू वेरी मच। हाँ जी, एक बार दस दो, ऑडिबिलिटी एंड विजिबिलिटी क्लियर है ना? हाँ जी, गुड आफ्टरनून। एक बार वीडियो जल्दी जल्दी जो भी देख रहे हैं लाइक कर दो एंड शेयर कर दो, जो भी अब थोड़े फ्रेंड्स ने, जो भी थोड़े ग्रुप बने हुए ने उन्होंने शेयर कर दो फास्ट। देखो सुबह वाले लेक्चर दे विच आपां ने की कीता सी, कॉम्प्लैक्स नंबर्स एंड वैक्टर्स पूरा दा पूरा रिवाइज कर लिया सी। जो भी आपां ने पूरे वीक कीता उसनों आपां की कीता अज एक लेक्चर दे विच सारा रिवाइज कर लिया सीगा। तो हुण आपां कॉम्प्लैक्स एंड वैक्टर्स दे की करांगे, मिक्स क्वेश्चन करांगे, कॉम्प्लैक्स एंड वैक्टर्स दे मिक्स क्वेश्चन करांगे, तां कि थोड़ी जिहड़ी रिविजन है पूरी पक्की हो जाए, पूरी पक्की रिविजन कर हो जूगी अज थोड़ी, ठीक है? हाँ जी, जो भी देख रहे हैं एक बार लाइक कर दो, फिर आप शुरू कर दें सेशन, एमसीक्यू शुरू कर दें, फिर आप कॉम्प्लेक्स नंबर एंड वेक्टर्स दे एमसीक्यूज। चलो दसो फर्स्ट एमसीक्यू करो ट्राई। The polar form of minus 1 minus root minus 3 is, दसो इस दा की होएगा polar form, इस दी polar form की होगी, कि मैं कड़ांगे आप इस दी polar form, दसो जी बने किसी का कुछ, आई किसी दी कोई पोलर फॉर्म? चलो देखो किवें करांगे आप इनू, अपने किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर नू आप की है आर इंटू कोस थीटा प्लस आईटा साइन थीटा दी फॉर्म च लिख सकते हैं, ठीक है? एक ही होंगी इसकी पोलर फॉर्म। आप किसी भी
ਕੰਪਲੈਕਸ ਨੰਬਰ ਨੂੰ r ਇਨਟੂ cos ਥੀਟਾ ਪਲੱਸ ਆਈਟਾ sin ਥੀਟਾ ਦੀ ਫਾਰਮ ਚ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ r ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, z ਦਾ ਮੋਡੂਲਸ, ਐਂਡ ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਥੀਟਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਆਫ z, ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਆਫ z ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਮੋਡੂਲਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਮੋਡੂਲਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਮਾਈਨਸ 1 ਦਾ ਸਕੁਅਰ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹਨੂੰ ਲਿਖੋਗੇ ਮਾਈਨਸ 1 ਮਾਈਨਸ ਰੂਟ 3 ਆਈਟਾ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲਿਖੋਗੇ ਨਾ, ਮਾਈਨਸ ਰੂਟ 3 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਰੂਟ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖ ਲਓਗੇ, ਰੂਟ 3 ਆਈਟਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਮਾਈਨਸ 1 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਪਲੱਸ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ ਰੂਟ 3 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਐਂਡ ਇਸ ਦਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਰੂਟ, ਤਾਂ ਇਹ ਆ ਜਾਊਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 1 ਪਲੱਸ 3, ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2। ਤਾਂ ਮੋਡੂਲਸ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2, ਮੋਡੂਲਸ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2। ਦੇਖੋ ਥੀਟਾ ਕਿਵੇਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਟੈਂਜੈਂਟ ਥੀਟਾ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਮੋਡ ਆਫ b ਅਪੋਨ a, ਮੋਡ ਆਫ b ਅਪੋਨ a, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ b ਕੀ ਹੈਗਾ, ਰੂਟ 3 ਹੈ, ਐਂਡ a ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1 ਹੈ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਜਾਊਗਾ, ਰੂਟ 3। ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਥੀਟਾ ਆ ਗਿਆ ਪਾਈ ਬਾਏ 3। ਬਟ ਇਹ ਜੋ ਨੰਬਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਜੋ ਕੰਪਲੈਕਸ ਨੰਬਰ ਗਿਵਨ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਕੁਆਡਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਕੁਆਡਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਥਰਡ ਕੁਆਡਰੈਂਟ ਵਿੱਚ ਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਮਾਈਨਸ ਪਾਈ ਪਲੱਸ ਥੀਟਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮਾਈਨਸ ਪਾਈ ਪਲੱਸ ਪਾਈ ਬਾਏ 3 ਵਿਚ ਇਜ਼ ਮਾਈਨਸ 2 ਪਾਈ ਬਾਏ 3, ਮਾਈਨਸ 2 ਪਾਈ ਬਾਏ 3 ਆ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਟ ਕਰ ਦਿਓ, z ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 2 ਇੰਟੂ ਕੋਸ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ ਕੋਸ, ਕੋਸ ਆਫ ਨੈਗੇਟਿਵ ਇਜ਼ ਕੋਸ, ਤਾਂ 2 ਪਾਈ ਬਾਈ 3 ਆ ਜਾਊਗਾ, ਬਟ ਸਾਈਨ ਆਫ ਨੈਗੇਟਿਵ ਥੀਟਾ ਇਜ਼ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ ਸਾਈਨ ਥੀਟਾ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਊਗਾ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ ਆਈਟਾ ਸਾਈਨ 2 ਪਾਈ ਬਾਈ 3। ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਪੋਲਰ ਫੋਰਮ, ਇਹ ਆ ਗਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੋਲਰ ਫੋਰਮ ਆ ਗਈ ਕੰਪਲੈਕਸ ਨੰਬਰ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਏ ਆਪਸ਼ਨ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਏ ਆਪਸ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਚਲੋ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਦੱਸੋ, ਨੈਕਸਟ ਦੱਸੋ, ਇਫ ਓਮੇਗਾ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਆਫ ਯੂਨਿਟੀ, ਇਫ ਓਮੇਗਾ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਆਫ ਯੂਨਿਟੀ ਦੈਨ 3 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਪਲੱਸ, ਇੱਥੇ 3 ਕਰ ਲਓ, 3 ਪਲੱਸ 3 ਓਮੇਗਾ ਪਲੱਸ 3 ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਪਾਵਰ 6 ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਵਟ, ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋਊਗੀ ਇਸਦੀ ਵੈਲਿਊ। ਬਣਿਆ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਇੱਥੇ 3 ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, 3 ਨਹੀਂ ਸੀ, ਠੀਕ ਸੀਗਾ ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਇਹ ਠੀਕ ਸੀਗਾ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ, 3 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਪਲੱਸ 3 ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਦੀ ਪਾਵਰ 6 ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਵੈਲਿਊ, ਇਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿਸਦੀ ਇਕੁਅਲ ਹੋਊਗੀ, ਠੀਕ ਸੀਗਾ ਇਹ ਉਹ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਰੋ ਜਿੱਦਾਂ ਹੈ। ਓਮੇਗਾ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਆਫ ਯੂਨਿਟੀ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਗਲਤ ਸੀਗਾ, ਗਲਤ ਸੀਗਾ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹ ਗਲਤ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਤਾਂ 3 ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆਊਗਾ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਕਰੋ ਦੁਬਾਰਾ, ਹਾਂਜੀ ਦੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, 3 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਪਲੱਸ 3 ਓਮੇਗਾ ਸਕੁਅਰ ਇਸ ਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ ਇਜ਼ 6,
ਆਪਾਂ ਇਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੀ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਦੱਸਣੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੇਗਾ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਆਉਂਦੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਈਜ਼ਲੀ ਦੱਸ ਦਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ 3 ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਮਨ ਲੈ ਲਓ, 3 ਪਲੱਸ 3 ਇੰਟੂ 1 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ, ਇਸਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ ਕੀ ਆ ਗਈ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? 6 ਆ ਗਈ। 6 ਆ ਗਈ ਇਸਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ 1 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਸੀਗਾ ਰਿਜ਼ਲਟ? ਸੀ 1 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 0। ਤਾਂ 1 ਪਲੱਸ ਓਮੇਗਾ ਸਕੇਅਰ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ ਮੈਮ? -3 ਮਾਈਨਸ ਓਮੇਗਾ ਆ ਗਈ, ਦੈਨ ਓਮੇਗਾ ਆ ਗਈ, ਇਸਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ 6 ਆ ਗਈ। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਅੰਦਰ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ? ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ 2 ਓਮੇਗਾ ਇਸਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ 6, ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਫ 2 ਓਮੇਗਾ ਇਸਦੀ ਹੋਲ ਪਾਵਰ 6 ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਦੇਖੋ 2 ਦੀ ਪਾਵਰ 6 ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ? 64। ਓਮੇਗਾ ਦੀ ਪਾਵਰ 6, ਤਾਂ ਓਮੇਗਾ ਦੀ ਪਾਵਰ 6 ਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ 6 ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੀ ਹੈ? 6 ਹੈ ਜੋ ਕੀ ਹੈ 3 ਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਡਿਵੀਜ਼ੀਬਲ ਹੈ ਨਾ, 3 ਦਾ ਮਲਟੀਪਲ ਹੈ ਇਹ, ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀ ਆਜੂਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? 64 ਹੀ ਤਾਂ ਆਜੂਗਾ। ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਕੀ ਆ ਗਿਆ? 64, ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਈਟ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਮੀਨਾ ਦਾ ਸਹੀ ਹੈ, ਨਵਨੀਤ ਸਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿੰਦਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਚਲੋ ਨੈਕਸਟ, ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ ਆਫ 5 ਪਲੱਸ 12 ਵਾਈ ਟਾਈਸ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਸਦਾ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ ਕਿਵੇਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਾਂਗੇ? ਦੱਸੋ ਕਿੰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਇਸਦਾ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ? ਚਲੋ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ? ਓਕੇ ਚਲੋ ਚਲੋ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਆਇਆ ਇਸਦਾ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ 5 ਪਲੱਸ 12 ਵਾਈਟਾ ਦਾ? ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਣਿਆ ਕੁਛ? ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਣਿਆ ਕੁਛ? ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਰੀਅਲ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਰੀਅਲ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਏ ਸਕੇਅਰ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਸਕੇਅਰ ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਰੱਖ ਲੈਣਾ। ਜੋ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੀਅਲ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਲੈਣਾ? ਏ ਸਕੇਅਰ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਸਕੇਅਰ ਦੇ, ਐਂਡ ਜੋ ਇਮੇਜਨਰੀ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਸਨੂੰ 2ab ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਸਿੱਧਾ। ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪੂਰੇ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ MCQs ਕੀਤੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਬਟ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਇਹਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹਰ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਈਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਦੇਖੋ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਰੀਅਲ ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਤਾਂ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਏ ਸਕੇਅਰ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਸਕੇਅਰ ਦੇ ਇਕੁਅਲ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇਮੇਜਨਰੀ ਪਾਰਟ ਉਸਨੂੰ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ 2ab ਦੇ ਇਕੁਅਲ। ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ab ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ? 6 ਆ ਗਈ। ab ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਬਣ ਗਈ? 6। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ab ਦੇ ਫੈਕਟਰਸ ਕਿਵੇਂ ਚੱਕੀਏ ਆਪਾਂ? ਤਾਂ 3x2 ਚੱਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, -3 -2 ਵੀ ਚੱਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। 3x2 ਹੀ ਕਿਉਂ ਚੱਕੀ ਆਪਾਂ ਨੇ? 2x3 ਵੀ ਤਾਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਸੀ, 2x3 ਵੀ ਤਾਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਸੀ, 3x2 ਹੀ ਕਿਉਂ ਚੱਕਿਆ? 3x2 ਇਸ ਕਰਕੇ ਚੱਕਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਇਹ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵੀ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੇ 3x2 ਚੱਕਾਂਗੇ ਨਾ ਕਿ 2x3। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਸਿੱਧਾ? 3+2 ਆਈਟਾ। ਦੇਖੋ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕੁਛ ਇਹਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਵਿੱਚ, 5 ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੇ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਖੁਦ ਇੱਦਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਂਸਰ ਆਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਤਾਂ ਬਸ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਵੀ ਰੀਅਲ ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਏ ਸਕੇਅਰ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਸਕੇਅਰ ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਐਂਡ ਇਮੇਜਨਰੀ ਪਾਰਟ ਨੂੰ 2ab ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਰੱਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਕੇਅਰ ਰੂਟ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ। ਚਲੋ ਜੀ ਦੱਸੋ,
हाँ जी बनिया किसी का कुछ आया किसी का कुछ बने किसी का कुछ आंसर उन्हें देखो ये कि कह रहे ने अगर साइन एक्स प्लस आइटा कोस टू एक्स एंड कोस एक्स माइनस आइटा साइन टू एक्स आर एक ही ने एक दूजे दे की ने कंजुगेट्स ने एक ही दिते हुए ने एक दूजे दे कंजुगेट्स तो आप कह सकते हैं भी जेड़ा साइन एक्स नेगेटिव ऑफ आइटा कोस टू एक्स होगा ये किसके इक्वल होगा कोस एक्स माइनस आइटा साइन टू एक्स दे आप इतों की कह सकते हैं भी अगर एक दूजे के कंजुगेट है तो एक जना की है एक का कंजुगेट दूजे के की हो जूगा बराबर हो जूगा इन्नी चीज पता चल गई उस तो बाद फिर आप की करांगे क्योंकि ये दोनों एक दूजे के इक्वल है तो दो कंपलैक्स नंबर कदों इक्वल होंगे एक दूजे के दो कंपलैक्स नंबर कदों इक्वल होंगे एक दूजे के अगर रियल पार्ट इक्वल होंगे रियल दे एंड इमेजनरी पार्ट होंगे इक्वल इमेजनरी दे तो इतों की आप कह सकते हैं भी साइन एक्स इक्वल हो जाएगा कोस एक्स दे नेगेटिव ऑफ कोस टू एक्स कि इक्वल हो जाएगा नेगेटिव ऑफ साइन टू एक्स दे ठीक है ये चीज होगी तो अपने को दो चीजा बन गया भी या तो साइन एक्स कोस एक्स इक्वल होगा या कोस टू एक्स साइन टू एक्स दे इक्वल होगा अगर साइन एक्स कोस एक्स दे इक्वल है तो इतों की अपने को आ गया साइन एक्स ओवर कोस एक्स इज इक्वल टू वन मतलब टेंजेंट एक्स इज इक्वल टू वन तो एक्स कि आ गया पाई बाय फोर तो एक्स की वैल्यू कि आ गई अपने को पाई बाय फोर बट इन सोल्व करो हूँ तुम कोस टू एक्स इज इक्वल टू साइन टू एक्स इतों की अपने को आ गया टेंजेंट टू एक्स इज इक्वल टू वन टेंजेंट टू एक्स इज इक्वल टू वन तो टू एक्स की वैल्यू कि बराबर आ गई पाई बाय फोर दे तो एक्स की वैल्यू कि बराबर आ गई पाई बाय एट दे कि इदा पॉसिबल है भी एक ही टाइम पर एक्स पाई बाय फोर भी हो जाए एंड एक ही टाइम पर एक्स पाई बाय एट भी हो जाए कि यह चीज़ पॉसिबल हो सकती है ठीक तो है ये कंजुगेट लिता ना देखो आप नहीं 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 देखो ये अपन ने की किया है भी अगर यह जी चीज़ है एक ही कंजुगेट है एक दूजे के कंजुगेट्स ने भी जो आ टर्म हैगी अपने को साइन एक्स आइटा कोस टू एक्स एंड कोस एक्स माइनस आइटा साइन टू एक्स एक ही ने एक दूजे के कंजुगेट्स दिते हुए ने अपन क्वेश्चन में तो एक ही ले लिया मैं इसका कंजुगेट ले लिया ना इस करके मैं इतने नैगेटिव लिता है ठीक है जी इस करके आप इतने की लिता है नैगेटिव लिता है इज दैट क्लीयर ये चीज़ क्लीयर है ठीक है देखो अपने को एक्स की कितनी वैल्यूज आ गई दो वैल्यूज एक टाइम पे अपने को एक्स दी दो वैल्यूज आ गई पाई बाय फोर एंड पाई बाय एट तो कि ये पॉसिबल है भी एक्स एक टाइम पे दो हो जाए पाई बाय फोर भी हो जाए एंड पाई बाय एट भी हो जाए ये तो पॉसिबल ही नहीं है ये चीज तो पॉसिबल ही नहीं है तो इस करके आप कहेंगे डज नॉट एग्जिस्ट भी एक्स अपने एग्जिस्ट नहीं करता भी अपना जो एक्स है वो कि एग्जिस्ट नहीं करूंगा क्लियर है चीज चलो हूँ इदा दसो ग्रेटेस्ट वैल्यू दसनी अपन ने जैड प्लस टू की जैड प्लस टू के मोड की ग्रेटेस्ट वैल्यू की होगी ओके टाइम्स अप हाँ जी बनया किसी का कुछ बनया किसी का कुछ तो मैंने लगता तुम हले इन्ना सीरियस होकर पढ़ नहीं रहे इन्ना सीरियस होकर पढ़ नहीं रहे क्योंकि अपने यह जे क्वेश्चन प्रीवियस क्लास के काफ़ी किए थे ठीक है अपने इदा के क्वेश्चन लगा के देखे से जो अपने प्रीवियस क्लासिज लगाई हैं तो देखो इसका की आऊगा मोड ऑफ जैड प्लस टू की अपने ग्रेटेस्ट वैल्यू कढ़नी है ना जैड प्लस टू के अपने ग्रेटेस्ट वैल्यू कढ़नी है बट अपन गिवन की दी है जैड प्लस फाइव के मोड की अपन गिवन किस दी है जैड प्लस फाइव के मोड की तो हूँ आप करते हैं इनू जैड प्लस फाइव की फॉर्म च कुछ ना कुछ करके लैके आने जैड प्लस फाइव माइनस थ्री मैं इदा लिख सकती हाँ मोड ऑफ जैड प्लस टू न मैं जैड प्लस फाइव माइनस थ्री का मोड लिख सकती हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं ठीक है बिल्कुल लिख सकते हैं इसकी वैल्यू किस दे ग्रेटर दैन इक्वल टू होगी
z plus 5 and mod of 3 de jo apne kol z1 plus z2 hunda si is the value less than equal to hundi si z1 plus z2 de z1 plus z2 de te eh cheez apne ki itthe use kar li hun jehda z plus 5 da mod hai jo z plus 5 da mod hai is the value kis de greater less than equal to hai 2 de mod of 3 kinna aa gaya 3 te is the value less than equal to kide aa gayi 5 z plus 2 दे mod दी greatest value की बनी z plus 2 दे mod दी greatest value की बन गी जी 5 बन गी तो option आ गया B ठीक है option आ गया B हाँ जी next देखो हाँ जी तो जिन्ना ने पढ़ना शुरू नहीं किता हो जल्दी पढ़ना शुरू कर दो क्योंकि vacancies कदों भी out हो सकती हैं plus तुसी vacancies दा ना wait करो vacancies दा देखो out हो गया मुड़ के थोड़ी तैयारी ना हुई फिर तुसी vacancies दा की करोगे तो इस करके आओ दा पढ़ी चलो तैयारी करी चलो vacancies दा out हो ही जानगे आज नहीं तो कल ठीक है vacancies दा जल्द तो जल्द आउट हो ही जानगे अपन पता ही अगले साल इलेक्शन है तो इस करके वैकेंसीज तो आनी ही है डेफिनेटली मास्टर कैडर दियाँ इस करके आपकी तैयारी नू पूरा खिच दो आए भी पेपर आवे तो सोनू ऐसे 100% श्योरिटी हो गई अगर सोनू कोई पूछे ना इस बार निकल जुगा पेपर तो सोडे मुँह एक ही जवाब होना चाहिए हाँ निकल जुगा इदा नहीं सोचना भी पता नहीं निकलूगा कि नहीं निकलूगा ये गल्लां च कुछ नहीं रखिया हुण की है बिल्कुल सीरियस हो जाओ आपकी पढ़ाई नू लैके क्योंकि इस बार पेपर कढ़ना ही कढ़ना आपां ने इस बार पेपर कढ़ना ही कढ़ना है एंड अपना जिहड़ा पेड कोर्स है वह जल्दी शुरू होने वाला है जून दे विच बहुत जल्द शुरू हो जाएगा मे बी फर्स्ट वीक दे विच आपां की है पेड कोर्स है जो अपना कोर्स है जो शुरू कर देंगे तो हले तक जिन्होंने परचेज नहीं किया परचेज कर लो हो सकता आपां की है शॉर्टली बहुत थोड़े टाइम तक इहदे जिहड़े रेट्स आपां वधा दईए कोर्स के रेट्स की वध भी सकते हैं इस करके जिन्होंने हले तक परचेज नहीं किया जल्दी परचेज कर लो एंड ये 10,500 है अगर तुसी मेरा कूपन कोड यूज करोगे अरोड़ा 649 तो सोनू की है 500 का डिस्काउंट मिल जूगा एंड ये सोनू पैजूगा 10,000 का पैजूगा ठीक है जी तो जिन्होंने हले तक परचेज नहीं किया कोर्स जल्दी जल्दी परचेज कर लो क्योंकि आप बैच बहुत ही जल्द शुरू करने वाले हैं प्लस यदि हले वैलिडिटी 1 ईयर की चलती पई है फिर इसकी जी वैलिडिटी है 6 मंथ्स की रह जूगी फिर इसकी जी वैलिडिटी है कुछ टाइम तक 6 मंथ्स की रह जूगी तो सोडे को बहुत वधिया वधिया ऑफर्स ने एक तो सोनू की है 10,500 मिल रहा सिर्फ और सिर्फ ठीक है प्लस अगर तुम कूपन कोड यूज करोगे तो सोनू 10,000 का पै जूगा प्लस डबल वैलिडिटी मिल रही है प्लस आप रेट की है इनक्रीज कर देंगे थोड़ी देर तक इस करके जल्द तो जल्द कोर्स परचेज कर लो तो जो मजा मतलब बैच के पढ़न से आता है ना वो कदे भी कितने भी नहीं आ सकता जो मजा बैच के पढ़न से आता कदे भी कितने नहीं आ सकता ठीक है इस चीज़ को ध्यान च रखियो चलो जी नैक्सट दसो दसो कितनी आऊगी इसकी वैल्यू इफ ए एंड बी आर टू यूनिट वैक्टर्स इनकलाइंड एट एन एंगल पाई बाय 3 तो मोड ऑफ ए वैक्टर प्लस बी वैक्टर की वैल्यू कितनी होगी इसकी वैल्यू ओके टाइम्स अप हाँ जी तो देखो अपने यही चीज़ा सीखनिया भी आप क्वेश्चन नू जल्दी तो जल्दी किवें करना है जल्दी तो जल्द अपन ने क्वेश्चन करना क्योंकि अपने कोल की होंगे अकॉर्डिंग टू एग्जाम अपने कोल एक मिनट दे क्वेश्चन दे अलोंग की होंगे कोरसपोंडिंग की होंगे एक मिनट होंगे बट अपन एक मिनट पूरा नहीं लगाना होंगे उत्थे फिर भी अपन एक मिनट पूरा नहीं लगाना होंगे अपने ट्राई करना होंगे जल्द तो जल्द करन दा क्योंकि कुछ ना ऐसे क्वेश्चन होंगे है कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे उत्थे जा आप चाह के भी टाइम घटा नहीं सकते होंगे उत्थे आपां एक मिनट तो भी कई बार ज़्यादा लग जाता क्वेश्चन सोल्व करने लिए तो आप आई जे अपने को क्वेश्चन होंगे जेडे आप ईजली कर सकते थोड़े टाइम के उत्थे ही टाइम बचाना है उत्थों टाइम बचाना है तो दूजे क्वेश्चन से लगाना है ठीक है तो सारा कुछ की है सिखाया जाऊगा सोनू हर एक चीज़ सोनू दसी जाऊगी पेपर अटैम्प्ट करने का वे जिन्हें तक सोडी स्ट्रैटेजी नहीं वधिया ना तुसी किन्ना ही पढ़ लो
ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹੈ, ਕਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੇਪਰ ਦੋ ਤੇ ਪੇਪਰ ਕਰੈਕ ਕਰ ਲਓ, ਜਿੰਨੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜੀ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਮਾਰਟ ਵਰਕ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਸਮਾਰਟ ਵਰਕ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਸਦਾ ਕਿੰਨਾ ਆਊਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਸਦੇ मैग्नीट्यूड की वैल्यू कढ़नी है, बट आपां नूं पता है आपां की कर देंगे इसका स्केयर कर देंगे, क्योंकि अपने कोल की होंदी एक प्रॉपर्टी होंदी है भी मोड ऑफ ए दा स्केयर इज इक्वल टू ए डॉट ए डॉट ए वैक्टर डॉट ए वैक्टर के बराबर होंदी है, अपने कोल एक प्रॉपर्टी होंदी है, इस करके आपां की करता है स्केयर। तो अपने कोल वैल्यू कितनी बन गई, ए कितना आ गया अपने कोल, ए वैक्टर प्लस बी वैक्टर, इसका डॉट कर देंगे ए वैक्टर प्लस बी वैक्टर नाल, ए वैक्टर प्लस बी वैक्टर के नाल इसका आपदे नाल ही की कर देंगे डॉट प्रोडक्ट कर देंगे, तो सोडे कोल की बन जूगा ए वैक्टर का मैगनीट्यूड प्लस टू टाइम्स ऑफ ए वैक्टर डॉट बी वैक्टर प्लस मैगनीट्यूड ऑफ बी का स्केयर, मैगनीट्यूड ऑफ बी का स्केयर। मैं ये चीज़ वारी वारी सोल्व ना करनी पवे, ठीक है। ए प्लस बी तो बी प्लस ए की होंगे क्यूमिटेटिव होंगे, ये चीज़ आप कर चुके हैं, इस करके आप सीधा इन टू ए वैक्टर डॉट बी वैक्टर लिख सकते हैं, ये चीज आप ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो हमने अपने को देखो की बन गया, ये यूनिट वैक्टर्स ने वन आ गया, ए भी वन आ जूगा प्लस टू। हूँ अपने ए वैक्टर डॉट बी वैक्टर का फॉर्मूला की किया, मैगनीट्यूड ऑफ ए मैगनीट्यूड ऑफ बी एंड कोस थीटा, एंड थीटा किन्ना अपने को पाई बाय थ्री, तो पाई कोस की डेटा कितना गिवन अपने कोल पाई बाय थ्री, ठीक है। उस तो बाद की है जस्ट वैल्यूज नू सॉल्व करो, टू प्लस टू ए कितना आ गया अपने कोल वन बाय टू, क्योंकि ए मोड बी मोड दोनों की है गए वन है, दोनों की ने वन ने, ठीक है। तो अपने कोल कितना आ गया है, ये अपने कोल आ गया थ्री, इसकी वैल्यू आ गई की थ्री। की आंसर आ गया, नहीं जी बिल्कुल नहीं आया, क्योंकि ए आया अपने कोल आंसर ए मैगनीट्यूड ए वैक्टर बी वैक्टर के मैगनीट्यूड का स्केयर आया, स्केयर आया, इस करके यदा आंसर की आऊगा इन द स्केयर रूट थ्री द स्केयर रूट। तो आंसर की बने अपने को, आंसर की बन गया अपने को ऑप्शन डी, ऑप्शन डी की आ गया अपने को आंसर, रूट थ्री इज द आंसर, रूट थ्री इज द आंसर। क्लियर है चीज, हाँ जी दसो। एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम हूज एडजेस एंड साइज आर आइटा जे आइटा कैप प्लस जे कैप एंड टू आइटा कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप। तो अपने देखा सी भी किवें कढ सकदे सी आपां पैरेललोग्राम दा एरिया, कढो दसो की आऊगा, करो फाइंड। हाँ जी दसो आ गया, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम किवें कढ़दे सी आपां, किद्दां कढ़दे सी आपां एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, की वे सीगा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम कढ़न दा, की वे सी अपने कोल एरिया ऑफ पैरेललोग्राम कढ़न दा। तो आपां की कर दिंदे हुंदे सी, दोनों वैक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट लैके उन्हां दा मैगनीट्यूड फाइंड कर दिंदे सी, जो अपने कोल दो वैक्टर्स दिते है उन्हां दा क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड करांगे, फिर उन्हां दा की ला लेंगे मैगनीट्यूड, मैगनीट्यूड, ठीक है। तो अपने कोल की बन जूगा देखो, आई कैप जे कैप के कैप, ठीक है। आई कैप जे कैप का कोएफिशिएंट की हो गया अपने को 110 110 ठीक है जी 110। उस तो बाद देखो ये की बन गया 211 211। तो इन सोल्व करो, डिटरमिनेंट तो सोल्व करना आंदा ही अपन, डिटरमिनेंट तो सोल्व करना आंदा ही अपन, एक ही बन जूगा आइटा इंटू वन नेगेटिव ऑफ जे कैप वन प्लस के कैप, एक ही बन गया अपने को माइनस वन, वन माइनस टू इज माइनस वन, ठीक है। तो यह बन गया अपने को आइटा कैप माइनस जे कैप माइनस के कैप।
ਆਈਟਾ ਕੈਬ ਮਾਈਨਸ ਜੇ ਕੈਬ ਮਾਈਨਸ ਕੇ ਕੈਬ ਹੁਣ ਇਸਦਾ ਲੈ ਲਓ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਇਸਦਾ ਹੁਣ ਲੈ ਲਓ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜੂਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਪਲੱਸ 1 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਪਲੱਸ 1 ਦਾ ਸਕੁਅਰ ਇਸਦਾ ਹੋਲ ਅੰਡਰ ਰੂਟ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੂਟ 3 ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੂਟ 3 ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਦੇਖੋ ਸੀ ਨਾ ਈਜ਼ੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ 3x3 ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦਾ ਡਿਟਰਮੀਨੈਂਟ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਸੀ ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲ ਜੂਗਾ ਆਨਸਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਲਓ ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲ ਜੂਗਾ ਇਸਦਾ ਆਨਸਰ ਮਿਲ ਜੂਗਾ ਆ ਗਿਆ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸਮਝ चलो जी नेक्स्ट दसो देखो थोड़े लिए मेहनत करके किन्ने वधिया वधिया क्वेश्चंस लेके आनी है मैं तो तुसी की एक लाइक ते कर दिया करो एक लाइक ते बंद ही है ना देखो इन्ने अच्छे अच्छे थोड़े लिए मैं क्वेश्चंस लेके आनी हाँ तो एक अप्रीसीएशन के तौर पर एक लाइक तो बनता ही है जो जिसनों भी लगता है उसके लिए सैशन बेनीफिशियल है और जरूर इस वीडियो नू लाइक करके जाया करो ठीक है जी हाँ जी आया बने कुछ आया किसी का इफ द एंगल बिटवीन ए वैक्टर एंड बी वैक्टर इज 120 डिग्री अपने को दो वैक्टर्स है जिन्हों के विचकार एंगल किन्ना है 120 डिग्री ए का मैगनीट्यूड 2 है बी का मैगनीट्यूड रूट 3 है तो अपने दसना भी ए डॉट बी वैक्टर किदे बराबर होगा ए डॉट बी वैक्टर किदे बराबर होगा तो ए डॉट बी वैक्टर की वैल्यू किसके इक्वल होती है मैगनीट्यूड ऑफ ए मैगनीट्यूड ऑफ बी इंटू कोस छिटा तो हूँ इतने अपने को ठीटा किन्ना है ठीटा किन्ना अपने को 120 डिग्री है ना तो ठीटा की वैल्यू पुट कर दो तो ठीटा की वैल्यू पुट कर दो 120 डिग्री चलो दसो ए का मैगनीट्यूड 2 बी का मैगनीट्यूड रूट 3 वन कोस 120 डिग्री किन्ना होंगे अपने कोस 120 डिग्री किन्ना होंगे अपने को 1/2 माइनस 1/2 माइनस 1/2 होंगे ना तो 2 के 2 कैंसल ये आ गया अपने को माइनस रूट 3 तो आंसर आ गया अपने को ऑप्शन बी किसका ऑप्शन बी आया नहीं सोनू इसका मतलब कोस 120 डिग्री की वैल्यू नहीं पता सी जिन्हों का ऑप्शन ए आ रहा है देखो जेडे मैगनीट्यूड ऑफ बी ए रूट 3 एंड कोस 120 होंगे अपने को माइनस 1/2 माइनस 1/2 होंगे इस करके अपने को आंसर की बनया नैगेटिव ऑफ रूट 3 बनया ना कि 3 बनया क्लीयर है चीज हाँ जी ठीक है जी बिल्कुल ठीक है जी क्लीयर है ही? चलो इसका दसो ए क्रॉस बी क्रॉस कि बराबर होगा बिल्कुल ही सिंपल जा क्वेश्चन हाँ जी बिल्कुल वैल्यूज याद रखनी पैंदियां बट आप की हैगा एक ट्रिक्स आप की ट्रिक्स दे नाल याद रखांगे ये जो वैल्यूज आप ट्रिक्स करांगे ट्रिगो जो आप ट्रिग्नोमेट्रिक सॉरी हाँ जी जो आप ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस करांगे उदो आप की है ट्रिक्स करांगे भी हर एक वैल्यू सू याद नहीं रखनी पेगी सू खुद ही पता चल जूगा भी यदा वैल्यू की हो सकती है ठीक है जी वो आप ट्रिग्नोमेट्रिक दे विच करांगे अगर ए वैक्टर की वैल्यू इन्नी है बी वैक्टर की इन्नी है तो ए क्रॉस बी की किन्नी होगी दसो किन्नी होगी
आई कैप जे कैप के कैप एक इन आ गया अपने को 2, 3, 6, 3 - 6, 2, 3 - 6, 2 तो देखो कितना आ जाएगा ये आई कैप इज इक्वल टू 6 + 36 उस तो बाद नेगेटिव ऑफ जे कैप कितना आ जाएगा 4 - 18 उस तो बाद प्लस के कैप दी वैल्यू कितनी आ जाएगी -12 - 9 तो कितना बन गया देखो थोड़े को 42 आइटा कैप ए बन गया अपने कोल -14 जे कैप एंड ए बन गया अपने कोल -21 K कैप तो केड़ा ऑप्शन बन गया ऑप्शन सी बन गया अपने कोल सी ठीक है जी बिल्कुल सिंपल जाई सीगा क्रॉस प्रोडक्ट ही तो करनी सी अपन ने क्रॉस प्रोडक्ट अपन किवे कर दे अपन ने देख ही लिता सीगा उन्हां नु की रख लेने अपन डिटरमिनेंट फाइंड कर लेने टॉप वाली रो दे विच फर्स्ट वाली रो च आई कैप जे कैप के कैप रखना है उस तो बाद इन्ना दे कंपोनेंट वाइज लिखना है आई जे के कंपोनेंट वाइज लिखने है ठीक है ये चीज क्लियर है यस सी ऑप्शन सी इज करेक्ट चलो दसो अगर तो सोनू की है प्रीवियस जो अपने किया अगर सोनू वो चीज याद है अपने किमें किया फिर तो 5 सैकेंड का भी क्वेश्चन नहीं है ठीक है चलो फिर भी 30 सैकेंड दिते दसो की आऊगा हाँ जी आ गया आ जाना चाहिदा सी अगर जिसका नहीं आया तो उसका आ जाना चाहिदा सी इसका आंसर तो की आऊगा देखो तो तुसी इहदे विच करना की होंदा है इहदे विच तुसी करना की होंदा नेगेटिव लेना होंदा है सब दा मैग्नीट्यूड लेना होंदा है लेना होंदा है एंड उसनु डिवाइड कर देना होंदा तुसी 2 दे नाल सबने सब दे मैग्नीट्यूड्स दा स्क्वायर लेना होंदा एंड उसनु डिवाइड कर देना होंदा अपने 2 दे नाल की कर देने अपन डिवाइड तो देखो की बन जूगा ये सोडे कोल एदा एक ए बी सी की ने अपने कोल यूनिट वेक्टर्स ने ना ए बी सी की ने अपने कोल यूनिट वेक्टर्स मतलब इन्हां दा मैग्नीट्यूड की हो गया 1 हो गया इन्हां दा मैग्नीट्यूड की हो गया 1 + 1 + 1 उस नूं डिवाइड कर देंगे 2 ते तो अपने कोल की आ जूगा -3/2 देखो आ गया ना सीधा इसका आंसर -3/2 अपने ये भी देखा सी भी इदा किवें आया सीगा ये चीज भी देखी सी अपन ने भी ये फॉर्मूला कितों आया सीगा किवें ड्राइव होया सीगा अगर नहीं याद तो एक बार फिर देख लो तो ए की सी अपने कोल ए वैक्टर प्लस बी वैक्टर प्लस सी वैक्टर का इज इक्वल टू 0 गिवन सी है ना अपन क्वेश्चन दे विच तो तुसी की करना है दोनों साइड मोड ले लेना 0 दा मोड 0 आ जाऊगा उस तो बाद तुसी दोनों साइड की ले लेना है स्क्वायर ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर प्लस सी वेक्टर दा स्क्वायर ए की आ जाऊगा 0 दे बराबर आ जाऊगा उस तो बाद देखो फिर तुसी की करोगे ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर प्लस सी वेक्टर इज द डॉट प्रोडक्ट किदे नाल कर दोगे ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर प्लस सी वेक्टर दे नाल इस दी वैल्यू कितनी बन जूगी 0 इस दी वैल्यू कितनी बन जूगी 0 बन जूगी ठीक है उस तो बाद देखो तुसी की करना है करो इन्हां नू सॉल्व ए वेक्टर डॉट ए वेक्टर प्लस ए वेक्टर डॉट बी वेक्टर प्लस ए वेक्टर डॉट सी वेक्टर प्लस बी वेक्टर डॉट ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर डॉट बी वेक्टर प्लस बी वेक्टर डॉट सी वेक्टर प्लस सी वेक्टर डॉट ए वेक्टर प्लस सी वेक्टर डॉट बी वेक्टर प्लस सी वेक्टर डॉट सी वेक्टर इस दी सब दी वैल्यू किदे बराबर आ गई 0 दे बराबर आ गई सारे दी वैल्यू किस दे बराबर आ गई 0 दे ठीक है इन्नू आपा की लिख सकते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ ए दा स्क्वायर इस नु आपा लिख सकते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ बी दा स्क्वायर
एंड इस नूं आपां की लिख सकते हैं सी डॉट सी नूं मैग्नीट्यूड ऑफ सी दा स्क्वायर। ठीक है, उस तो बाद क्योंकि आपां नूं पता ही है ए बी एंड बी ए की करदे ने कम्यूट करदे ने ना, ए बी एंड बी ए की करदे ने कम्यूट, इस करके इन्हां नूं आपां की लिख लांगे टू टाइम्स ऑफ ए वैक्टर डॉट बी वैक्टर प्लस टू टाइम्स ऑफ बी वैक्टर डॉट सी वैक्टर प्लस टू टाइम्स ऑफ सी वैक्टर डॉट ए वैक्टर। ये सारे की वैल्यू हैगी किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। इसकी वैल्यू किसके बराबर है, जीरो दे। ठीक है, उस तो बाद इसकी वैल्यू क्या आ गया ना कढ़ने लई, तो ये टू कॉमन लवो वैक्टर डॉट बी वैक्टर प्लस बी वैक्टर डॉट सी वैक्टर प्लस सी वैक्टर डॉट ए वैक्टर। ये सारे की वैल्यू किसके बराबर आजगी, नैगेटिव ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ ए द स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ बी वैक्टर द स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ सी वैक्टर द स्क्वायर। ठीक है, उस तो बाद तुसी टू की कर दोगे नीचे डिवाइड, ए वैक्टर डॉट बी वैक्टर प्लस बी वैक्टर डॉट सी वैक्टर प्लस सी वैक्टर डॉट ए वैक्टर इज इक्वल टू नेगेटिव ऑफ ए ए वैक्टर द स्क्वायर प्लस बी वैक्टर दे मैग्नीट्यूड द स्क्वायर प्लस सी वैक्टर दे मैग्नीट्यूड द स्क्वायर एंड डिवाइड बाय टू एंड डिवाइडिड बाय टू। तो इतों की अपने को आ गया ये फॉर्मूला आ गया जो कि तुसी हर बार ड्राइव नहीं करना, सीधा सीधा अप्लाई करना है। ठीक है जी, समझ आ गया। ठीक है, अज आपने की किते 10 क्वेश्चन किते कॉम्प्लेक्स दे एंड वैक्टर्स दे, तो होप सो सोनू बिल्कुल सारी रिवीजन होगी होगी, सारा वैक्टर एंड कॉम्प्लेक्स अच्छे तरीके नाल समझ आ गया होगा। ठीक है जी, तो हुन आपां मिलते हैं अगले टॉपिक दे नाल मंडे नूं। ठीक है जी, ओके बाय एवरीवन।